ये है एक सिंपल कबूतर और ये है एक सैडल फ्रिल बैक। कबूतर आपको 300 से 500 की मालियत तक मिलेगा, वहीं ये म्यूटेशन आपको 10,000 से 1 लाख तक मिलेगी। एंड द रीजन इज कि ये फैंसी कैटेगरी के कबूतर हैं और इसको फैंसी बनाता है इसके कंधों पे मुड़े हुए पर, जिनको फ्रिल्स भी कहा जाता है, पाँव पे मौजूद पामोजिंग और सर पर उठा हुआ ये खूबसूरत ताज। एंड एट फर्स्ट ग्लांस आपको लगेगा कि ये फ्रिल्स बहुत हार्ड हैं, लेकिन बिलीव मी ये वेलवेट से भी ज्यादा मुलायम है। चूंकि ये म्यूटेशन बहुत ज्यादा महंगे होने के साथ मम्मी डैडी भी हैं, इसलिए लोग इनको नॉर्मल कबूतर की तरह अपनी छतों से उड़ाते नहीं, बल्कि अपने लॉन की